मात्र 50 रुपए में आप अपने पेचिश और दस्त जैसी समस्याओं को समाप्त कर सकते हैं, डायरिया जैसी समस्याओं को समाप्त कर सकते हैं। या आप मल त्यागने में समस्या होती है, मल पतला आता है, टाइट नहीं हो पाता है, या पेट के अंदर दर्द रहता है, ऐंठन रहती है, या पेट के अंदर गंदगी हो गई, आंतों के अंदर गंदगी हो गई है, पेट के अंदर आवाजें आती हैं, गुड़ गुड़ की आवाज आती है, या आपके आंतों के अंदर खुश्की हो गई है, पेट के अंदर खुश्की हो गई है, या आपको आईबीएस जैसी समस्या होने लगी है, यानी कि इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, संग्रहणी कहते हैं जिसे, खाना खाने के बाद तुरंत वॉशरूम जाना पड़ता है, या पेट के अंदर बेचैनी हो जाती है, पेट फूल जाता है, अफारा सा हो जाता है, उन सभी के लिए बहुत ही जबरदस्त होने वाली है। ये आपको आसानी से मेडिकल स्टोर या पंसारी की दुकान पर मिल जाएगी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे या नोट डाउन कर लेंगे। आपको लेनी है हमदर्द कंपनी की टैबलेट पेज, एक एक टैबलेट सुबह शाम ताजे पानी के साथ लेनी है। आप देखें कुछ ही समय के अंदर, कुछ ही दिनों के अंदर आपके पेट के अंदर ऐंठन रहती है, या बार बार वॉशरूम जाना पड़ता है, या मल पतला रहता है, मल टाइट नहीं हो पाता है, या पेट के अंदर या आंतों के अंदर खुश्की हो गई है, वो ठीक होना शुरू हो जाएगी। और मेरी इस वीडियो को उन लोगों को शेयर करना है जो इन सभी परेशानियों से परेशान है। आयुर्वेदिक में किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे दिए गए नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।